हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों का। सब ठीक है दोस्तों। आज मैं आपको S4 का कैसे चार्जिंग ये वाली ख़राब है, डैमेज हो गई है, इसको कैसे रिप्लेस करते हैं मैं आपको आज बताता हूँ। बहुत ही इजी और आसान है। आपको सबसे पहले ये नेल ओपन करने पड़ेंगे। बहुत इजी, सब नेल आप ओपन करें। देखें, मैंने सब नेल ओपन कर लिए हैं। अब इस घंटी को, इस मोबाइल को आप बड़े ध्यान से इसको ओपन करें। इसको खोलने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है एक छोटे से ओपनर की। वो मैं आपको बताता हूँ। अच्छा जी, अगर आपके पास ओपनर नहीं तो आपको इसको खोलने के लिए इस जगह से, ये देखें इधर लाइन है, इसको खोलने के लिए आप छुरी का भी और इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ा आसान तरीके के साथ ये खुल जाएगा। मैं आपको बताता हूँ। ये देखें, इस तरह आप इसको इसके बीच में रखें और थोड़ा सा इसको प्रेस करके ऊपर की तरफ इसको करें ऐसे। ठीक है, जब ये खुलेगा और ये आपको क्लिक की आवाज़ भी देगा। ये देखें, बड़े आराम से ये खुल जाएगा। खुलता जाएगा, ये आवाज़ देता जाएगा जहाँ जहाँ से इसका लॉक है। देखें, और बाकी आप हाथ से भी इसको इसके बाद खोल सकते हैं। आप यहाँ पे जो ओपनिंग है वहाँ पे आप अपने नाखून डाल के तो इस तरह इसको स्लिप करते जाएं तो ये खुल जाएगा। ठीक है, एक छोटा सा लॉक इधर होता है, आप उस लॉक को भी खोलें। Okay. जो उनके लिए बता रहा हूँ जो खुद ठीक करना चाहते हैं, इसमें इतना नहीं होता। ये देखें, ये खुल गया। सबसे पहले आप ये लगाने से पहले आप इसको चेक कर लें आपका मोबाइल वाकई ही इसी प्रॉब्लम है या किसी और में। इसको बिल्ड करने से पहले आप इसको यहाँ से उतारें और इसको लगाएं। देखें, फिर आप इसकी बैटरी जो है, बैटरी लगाएं यहाँ पे। फिर आप सीधा करके और ये जो स्ट्रिप है इस पे लगाएं और आपको पता चल जाएगा कि इसी में डिफेक्ट है या नहीं। ये देखें, मैं इसमें लगाने लगा हूँ। देखें, चल गया। इसका मतलब है इसी में ही डिफेक्ट है। अब मैं आपको बताता हूँ इसको रिप्लेस कैसे करते हैं। अब आप इसको चेंज कर लें। बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से ये बड़े एंटीना बड़े ध्यान से आप उतारें।
ओके, एंटीना उतार लें। उसके बाद इसको आप फ्री कर लें दोबारा, ठीक है। इसके बाद आप इसको उतारें। अगर नहीं तो ये स्मॉल पिन के साथ आप इसको ऐसे करके ये उतर गई। उसके बाद आप इधर से इसको ये लॉक उतार लें, ठीक है। फिर आप इसको आराम से उठा लें। ठीक है जी, वो मैंने निकाल दिया है। इसके ये इधर स्टिकर होता है, ये उतार लें। ठीक, इसके बाद आप इसको आराम से यहाँ बिठा दें। इसको इस तरफ इसके ऊपर बिठा दें, इसको यहाँ पे बिठा दें। ओके, इस तरह आ जाएगी। और इसका ये जो ढक्कन है ये इस तरफ आ जाएगा, ठीक है। और ये इसका एंटीना वापस इसकी जगह पे लगा दें। ओके, इसके बाद इसको आप बंद कर दें दोबारा। बंद करने में मुश्किल नहीं, ऐसे बस प्रेस करते जाएं साइड से, इस तरह ये पैक होता जाएगा खुद ब खुद ही। देखा, पैक हो गया। अब सिर्फ इसके नेल लगा दें। देखें, मैंने सारे नेल लगा दिए हैं, बैटरी इसके अंदर डाली। अब इसको मैं केबल लगाता हूँ और ये चार्ज होना शुरू हो जाएगा। ये लगा दिया, अब ये चार्ज होना शुरू हो गया है। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया। मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी करें। नीचे कमेंट्स में भी लिखें अगर आपको पसंद आए तो।